3000 साल पुरानी अरावली अब खत्म होने जा रही है। सुप्रीम कोर्ट के नए फैसले के अनुसार अब सिर्फ वही पहाड़ी को अरावली माना जाएगा जो आसपास की जमीन से 100 मीटर ऊंची हो। यानी 90% अरावली मैप से ही बाहर हो जाएंगी। कम सुरक्षा, ज्यादा माइनिंग, हवा पानी पर बड़ा असर, मतलब साफ है आने वाला हमारा भविष्य बहुत ज्यादा खराब है। अरावली सिर्फ एक पहाड़ नहीं है, ये एक नेचुरल दीवार है जो कि पूरे राजस्थान को रेगिस्तान बनने से रोकती है। राजस्थानियों तैयार हो जाए क्योंकि अरावली सिर्फ एक पहाड़ नहीं, इतिहास, पर्यावरण और हमारी जिंदगी से जुड़ा हुआ हिस्सा है। ये नया फैसला खबर नहीं, चेतावनी है।